नमस्कार दोस्तों, मैं मौर्य ऑटो सर्विस दुर्गा बरेली। हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। ये गाड़ी आई है HF डिलक्स हमारे पास। देख सकते हैं इस गाड़ी का फुल इंजन हुआ है इसका, मगर इसमें दिक्कत है छोटी सी है। गाड़ी के अंदर पिकअप नहीं है और स्टार्टिंग बहुत लेट है। आज हम बताते हैं किस कारण है इसकी स्टार्टिंग लेट है और क्या दिक्कत है। गाड़ी गर्म भी बहुत हो रही है, इसका रीजन बताते हैं दोस्तों। आपके लिए गाड़ी स्टार्ट करके दिखाते हैं। हम गाड़ी स्टार्ट करके दिखाते हैं कैसी आवाज है इसमें, देख सकते हैं। अब दिखाते हैं। देखा दोस्तों आपको आवाज इसका गैसकेट है जो हेड का हमारा बिल्कुल बेकार हो चुका है, गल चुका है वो। और गाड़ी का इंजन हुआ है पूरा ही इसका गाड़ी का, अभी जल्दी में। अब इसका फटाफट हेड खोल के दिखाते हैं गैसकेट कैसे जला है इसका, किस कारण से जला है। फटाफट हेड दोस्तों, हमारा हेड खुल चुका है। अब इसको निकालते हैं बाहर। हम देख सकते हैं प्यार से। अब दिखाते हैं गैसकेट की क्या कंडीशन, देख सकते हैं। इसमें 2 हिस्से हो गए हैं हमारे, बिल्कुल गैसकेट हो गया है बेकार दोस्तों। अब इसको निकालते हैं प्यार से बाहर। दोस्तों निकालते हैं प्यार से बाहर इसको, देख सकते हैं निकाल लिया है। हेड की कंडीशन हमारी देख सकते हैं। यहाँ से इसकी एयर लीक हो रही थी, ये काला काला दिख रहा है, यहाँ से इसकी एयर लीक हो रही थी। अब इसको फटाफट हम सफा करवाते हैं, फिर नया गैसकेट डालते हैं। और दूसरी बात, जितनी भी HF डिलक्स गाड़ी हो ये लोहे वाला गैसकेट लगा देते हैं। इसी के कारण, ये बारसल के कारण, इस छोटी सी बारसल के कारण इसमें एयर लीक हुई है। ये यहाँ पे लगी हुई निकली थी। इसमें लगता है रिंग, बारसल नहीं लगती है इसमें, इस बात का ध्यान रखें। रिंग लगता है छोटा सा इसमें, वो भी रबड़ का होगा, ये लोहे का नहीं होगा। अब इसको फटाफट हम करते हैं कंप्लीट, फिर दिखाते हैं साउंड इसकी कैसी आई कैसी नहीं। फाइनली दोस्तों हमने इसकी सफाई कर ली है सही ढंग से, और हेड की भी देख सकते हैं सफाई कर ली है हमने सही ढंग से। अब फटाफट गैसकेट डालते हैं, गाड़ी फिट करके फिर दिखाते हैं आवाज सही हुई कि नहीं इसकी। दोस्तों देख सकते हैं इसकी एयर, वो रिंग डालने लोहे का जो बारसल डाल रखी थी उसके कारण यहाँ से एयर लीक हो रही थी इसकी, देख सकते हैं बिल्कुल ये जल गया है। इसी कारण गाड़ी की स्टार्टिंग बहुत लेट थी। 20 की में गाड़ी स्टार्ट होती थी और फुस फुस की आवाज आ रही थी। अब फटाफट हमारी गाड़ी हो गई ओके। अब फटाफट आपको किक मार के दिखाते हैं। फाइनली दोस्तों गाड़ी हो चुकी है हमारी कंप्लीट। अब इसमें फटाफट किक मार के दिखाते हैं आपके लिए, देख सकते हैं दोस्तों। किक मारते हैं, चाबी ऑन की हमने, देख सकते हैं गाड़ी हमारी एक ही किक में हुई है। अब दिखाते हैं आवाज, बिल्कुल मस्त आएगी। कंप्लीट होगी गाड़ी हमारी। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट वगैरह जरूर करें। अब हम नई नॉलेज देते रहेंगे आपके लिए, कौन सी गाड़ी में क्या फॉल्ट है। और बेल आइकन जरूर दबा दें वीडियो अच्छी लगी है तो। थैंक यू।